भाई पापा के जमाने की मूवी देख, फिर इसके फनी कमेंट पढ़ते हैं। लेट्स गो। तू जल्दी जल्दी खाना खाएगी तो जल्दी दूध बनेगा, जितना ज्यादा खाएगी उतना ज्यादा दूध बनेगा, फिर तुम मुन्ने को पिलाएगी और जो बच जाएगा ना वो लाला को पिलाएगी। लाला, लगता है बचपन में तूने अपनी माँ का दूध नहीं पिया। अगर नहीं पिया तो अपनी माँ समझ के मेरा दूध पी। पर लाला भी तो वही बोल रहा था। लाला भोसड़ी वाला। अरे भोसड़ी वाले। ये ऑफर था या गुस्सा? लाला ने जिम ज्वाइन किया है इसलिए मांग रहा था। लाला तू तो बड़ा माथर चोद निकला। मत कर लाला।